सो हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हमने एक हैंड हेयर ड्रायर को एक रोबोटिक ऑटोमेटिक ड्रायर में कन्वर्ट करने की कोशिश की है। एक हाई टॉर्क सर्वो का हमने यूज़ किया हुआ मेटल गियर वाला, और उसके हॉर्न को हमने पहले ड्रायर की बॉडी में माउंट कर दिया है ग्लू गन से। हमने आर्डिनो और मोटर ड्राइवर का यूज़ किया है। कोड के बारे में बताऊं तो बहुत सिंपल सा है, सर्वो कोड का यूज़ किया है और साथ में मोटर को क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज चलाने के लिए कोड का यूज़ किया है। इसमें हमने डिले यूज़ नहीं किया है जिससे कि फ्रीज़ ना हो कोड, और डिले की जगह मिलिस यूज़ किया हुआ है। तो ये पूरी तरह अच्छे से वर्क कर रहा है। आपको और भी ऐसे प्रोजेक्ट्स में इंटरेस्ट है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और देखते रहिए। अगले वीडियो में जल्दी ही मिलते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।